हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्मार्ट हेल्प में। तो आप लोगों को पता लग गया होगा इस वीडियो के अंदर मैं किस चीज़ पर यानी किस इलेक्ट्रॉनिक आइटम के ऊपर बात करने जा रहा हूँ, किस चीज़ का रिव्यू करने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर रेफ्रिजरेटर बड़ा है, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर मैं बात करने जा रहा हूँ। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आपने अभी तक हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब नहीं कराए तो सबसे पहले जाएं और सब्सक्राइब बटन को हिट करें, यानी कि सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस कर दें, पास में दे रखी नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दें, जिससे कि आपको हमारे फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहेगा और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताते हैं कौन सा रेफ्रिजरेटर है, आप कहाँ से परचेज कर सकते हैं और कितने लीटर का है, कौन सी ब्रांड है, आपको कितनी वारंटी मिल जाएगी और कैसी क्वालिटी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वर्लपूल का रेफ्रिजरेटर है, 190 लीटर है इसका साइज और जीनियस इसका मॉडल है, 3 स्टार इसकी रेटिंग मिलती है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर 195 यहाँ पर यूनिट पर ये कंज्यूम करता है। आपको यहाँ पर फ्रंट में हैंडल नहीं मिलेगा ओपन करने के लिए, यहाँ पर टॉप पे हैंडल दे रखा है इसकी डोर के अंदर ही। और बात करते हैं अंदर से, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जाली लगी हुई है लोहे वाली या फिर एल्यूमिनियम, कुछ भी यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर कोटिंग है रबड़ की। यहाँ पर आपको टफन ग्लास नहीं मिलेगा, यहाँ पर आपको जाली मिलेगी। प्लस इसका जो आइस बॉक्स है मीडियम साइज का आपको यहाँ पर आइस बॉक्स मिल जाएगा। अच्छा रेफ्रिजरेटर है, प्लस बजट में है। नीचे आप देख सकते हैं वेजिटेबल के लिए रखा हुआ है, यहाँ पर आप कुछ भी सब्जी वगैरह कुछ भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। और साइड में जो डोर है यहाँ पर पूरे आप देख सकते बकेट पूरे सारे के सारे यहाँ पर ट्रांसपेरेंट है। यहाँ पर जितने भी ये दे रखे हैं सब ट्रांसपेरेंट, यहाँ पर प्लास्टिक है। यहाँ पर अच्छी क्वालिटी आपको मिलती है इस रेट के अंदर। अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो 8,700 के अंदर आप परचेज कर सकते हैं। बेस्ट क्वालिटी है, 5 साल की आपको यहाँ पर वारंटी मिलेगी। 5 साल आप यहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं। इसकी कंप्रेसर की वारंटी 5 साल की है, 1 साल की ऑल ओवर फ्रिज की है और अच्छी क्वालिटी का रेफ्रिजरेटर है, इसे आप परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, और अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। और ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है। और पास में दे रखी नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर करें, जिससे कि आपको हमारे फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, टेक केयर, अपना ख्याल रखें और बाय बाय।